Today's lesson, kojic acid plus milk. Ever wondered why tanning stays longer than you would like? Kojic acid is one of the most loved skincare ingredient for tackling tan and uneven looking skin tone. जब स्किन धूप में जाती है तो वो एक्स्ट्रा मेलानिन बनाने लगती है, जिसकी वजह से स्किन टैन दिखने लगती है। कोजिक एसिड मेलानिन बनाने की प्रोडक्शन को स्लो डाउन करने में हेल्प करता है और इससे टैन की अपीयरेंस धीरे धीरे कम होने लगती है और स्किन ब्राइटर और मोर इवन लुकिंग दिखने लगती है। और मिल्क स्किन को नरिश करता है, मॉइस्चर मेंटेन करने में हेल्प करता है और स्किन को सॉफ्ट, स्मूथ और रिफ्रेश दिखाने में हेल्प करता है। ये पावरफुल कॉम्बिनेशन टैन की अपीयरेंस को विजिबली रिड्यूस करने में और स्किन को इंस्टेंट ब्राइटन दिखाने में हेल्प करता है। इसलिए कोजिक एसिड प्लस मिल्क का पावरफुल कॉम्बिनेशन मिलता है नेचर्स एसेंस डी टैन क्रीम में। इंस्टेंट ब्राइटनेस, वीकली ग्लो। मिलते हैं अगली क्लास में। Nature's Essence, making you beautiful one step at a time.